ओम शांति। आत्मा हूँ, मैं आत्मा शांत स्वरूप हूँ, शक्ति स्वरूप हूँ, चैतन्य मैं आत्मा शांति की देवी हूँ। मेरा धर्म शांत है। मैं अपने बाबा की अति मीठी प्यारी आत्मा हूँ। जब मैं आत्मा सतयुग के शुरुआत में जन्म लेती हूँ तो मैं आत्मा पवित्रता, सुख, शांति, आनंद, प्रेम, शक्तियों से भरपूर होती हूँ। धन धान्य से संपन्न मैं आत्मा संपन्न होती हूँ। हर चीज प्रलब्ध होती है। सोने के महलों में हीरे जड़ित सिंहासन मुझ आत्मा का शोभनिक चित्र बना होता है। फिर मैं आत्मा आती हूँ त्रेतायुग में। वहाँ भी मुझे किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं होती है। सुख, शांति, आनंद, प्रेम सब कुछ होता है। श्री राम, श्री सीता जी के साथ मैं आत्मा राजा रानी के रूप में निवास करती हूँ। सिर्फ कुछ कलाएं कम होने के कारण उतरती कला हो जाती है। फिर मैं आत्मा द्वापर युग में प्रवेश करती हूँ। वहाँ मैंने शिव भगवान की अटूट भक्ति की। भक्ति में लीन स्वर्ण मंदिर में पूजा की, ज्योत जगाई, शिव के महिमा की और इतनी भक्ति की कि भगवान शिव को पुकारते पुकारते देवी देवताओं तक आ पहुँचे। अब मुझ आत्मा की कलाएं 50% घट चुकी थी। फिर मैं आत्मा आई कलयुग के छोर पर। वहाँ मुझे कुछ भी नहीं दिखाई देता था। इतनी भक्ति करते करते भक्ति की तो जैसे कीमत ही नहीं रही। भगवान को ढूंढने में
पूरा जीवन लगा दिया, फिर भी मुझे परमात्मा का पता किसी ने नहीं दिया। गुरु, तीर्थ, मंदिर सब फीके लगने लगे। अब मुझ आत्मा को दुख में इतना घिरना पड़ा कि रोने के सिवाय कुछ भी सहारा नहीं। संगम युग पर फिर से शिव पिता परमात्मा भारत भूमि पर अवतार लेकर ब्रह्मा बाबा के तन में, जिनका पूरा नाम लेखराज जी था, उनके तन में शिव बाबा ने प्रवेश करके मधुर वाणी उच्चारी और कहा कि बच्चे, मुझ पिता को पहचान ले, मैं ही तेरा 5000 वर्ष पहले बिछड़ा हुआ पिता हूँ। अब मुझ आत्मा को बाप के नाम का सहारा मिल गया। मुझ जैसा खुश नसीब सारे विश्व में कोई हो नहीं सकता। मैं अपने भाग्य को देख देख कर इतना खुश हूँ जैसे चांद को देख के चकोर होती है। आसमान में टिमटिमाते सितारे मुझ आत्मा के आगे कुछ भी नहीं है। चांद की चांदनी, सूर्य की रोशनी मेरे बाबा के आगे फिक्की लगती हैं। सुख हो तो भगवान के मिलन जैसा। बाबा, आपने तो मुझ आत्मा का भाग्य जगा दिया है। कोई भी संसार में किसी का हाथ पकड़े तो छोड़ भी देते हैं, मगर बाबा, आपने मुझ अवैचारी आत्मा का ऐसा हाथ पकड़ा है जो मरते दम तक छूट नहीं सकता। इस दुनिया में तो बाबा एक दूसरे को मतलब से याद करते हैं, और आपने मुझे निस्वार्थ भाव से बिना मतलब के अपना परिचय देकर मुझ गरीब को अपना सहारा देकर अपनी अपना नाम अपना औलाद बनने का अधिकार दिया है। जितना शुक्रिया करूं उतना कम है। बाबा, मैं आपके इस उपकार का बदला नहीं चुका सकती। 84 जन्म तो क्या, 1,84,000 जन्म भी लूँ तब भी ये उपकार पूरा नहीं होगा। शिव बाबा, जब आप मुझे मिले ऐसा लगा कि जैसे माँ बाप मिल गए। भटकती हुई एक छोटी सी आत्मा पर आपने, सर्वशक्तिमान परमात्मा ने इतनी करुणा बरसाई कि पूरा विश्व अपना सा लगने लगा। वह प्यारे बाबा, आह, वह मीठे बाबा, वाह, शुक्रिया सब तो बाबा बहुत ही छोटा पड़ जाता है, क्योंकि आपने मेरे जैसी मुर्दा के अंदर जान डाल दी है। प्यारे बाबा, जब मैं सुबह उठती हूँ
तो आप बड़े ही प्यार से मेरे सिर के ऊपर अपना हाथ फेरते हुए कहते हैं कि बच्चे अब तेरे दुख दूर हो गए हैं, चिंता की कोई बात नहीं, मैं जो हूँ बाबा इसी विश्वास के ऊपर अब तक का टाइम सफल हुआ है और आगे भी ऐसे ही होगा। मैं आत्मा आपसे वादा करती हूँ, जान भले चली जाए बाबा लेकिन याद ना जाए, निश्चय ही विजय है। आपका हर स्लोगन दिल के अंदर ऐसा लगा है जैसे कि तीर। कहते हैं ना धीरज धर मनवा तेरे सुख के दिन आएंगे, सो बाबा आए हुए हैं और कुछ नहीं चाहिए। प्यारे बाबा आप मुझ आत्मा को ऐसे ही संभाले रखना, चाहे घर चाहे परिवार चाहे कुछ भी हो, आप जैसा साथी ना मिला है ना मिलेगा। शिव बाबा आप जब मुरली उचारते हो तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, चाहे मैं अलबेलापन की जैसे आऊं नहीं सुनो नहीं, फिर भी बाबा आप मुझे याद करते हो। ये विश्वास ये निश्चय मुझे जिंदा रखता है। प्यारे बाबा आपका गुणगान जितना करूं उतना कम है। बाबा आप दुख हरता सुख करता हो, गुणों के सागर हो शक्तियों के सागर हो, मुझे दीपक को जलाने वाले हो। प्यारे बाबा आप संसार के पिता जगत पिता हो, त्रिमूर्ति को रचने वाले त्रिदेव हो। प्यारे बाबा मुझ आत्मा के विकर्म अकर्म सत्कर्मों की कहानी आप जानते हैं। बाबा मुझे तो अपने आप का भी पता नहीं था। शुक्रिया बाबा आपने मुझ आत्मा को जीना सिखा दिया, जीना सिखा दिया। ओम शांति।
Thank you.
चाहे जैसे मुझे रख लो, कुछ ना कहूँगा मैं। चाहे जैसे मुझे रख लो, कुछ ना कहूँगा मैं। तेरा ही था, तेरा ही हूँ, तेरा रहूँगा मैं। तेरा ही था, तेरा ही हूँ, तेरा रहूँगा मैं। चाहे जैसे मुझे रख लो, कुछ ना कहूँगा मैं। तुम्हारे नाम का मोती ही मेरी दौलत है। तुम्हारे नाम का मोती ही मेरी दौलत है। ये रुतबा और ये शोहरत भी तेरी बदौलत है। ये रुतबा और ये शोहरत भी तेरी बदौलत है। तू है सागर, मैं हूँ कतरा, तुझ संग बहूंगा मैं। तू है सागर, मैं हूँ कतरा, तुझ संग बहूंगा मैं। चाहे जैसे मुझे रख लो, कुछ ना कहूँगा मैं। चाहे जैसे मुझे रख लो, कुछ ना कहूँगा मैं। मेरा मन अब नहीं लगता है जग की बातों में। मेरा मन अब नहीं लगता है जग की बातों में। अपनी उंगली थमा दी मैंने तेरे हाथों में। अपनी उंगली थमा दी मैंने तेरे हाथों में। जिस तरफ ले चलो मुझको, वहीं चलूँगा मैं। जिस तरफ ले चलो मुझको, वहीं चलूँगा मैं। चाहे जैसे मुझे रख लो, कुछ ना कहूँगा मैं। चाहे जैसे मुझे रख लो, कुछ ना कहूँगा मैं। गम की रातें लगेंगी जैसे सुख का सवेरा है। गम की रातें लगेंगी जैसे सुख का सवेरा है। बस तू एक बार जो कह दे कि हाँ तू मेरा है। बस तू एक बार जो कह दे कि हाँ तू मेरा है। फिर तो हर एक सितम हंस कर ही सह लूँगा मैं। फिर तो हर एक सितम हंस कर ही सह लूँगा मैं। चाहे जैसे मुझे रख लो, कुछ ना कहूँगा मैं।
चाहे जैसे मुझे रख लो, कुछ ना कहूँगा मैं। तेरा ही था, तेरा ही हूँ, तेरा रहूँगा मैं। चाहे जैसे मुझे रख लो, कुछ ना कहूँगा मैं। चाहे जैसे मुझे रख लो, कुछ ना कहूँगा मैं।